आज हम पानी के पकोड़े बनाने वाले हैं। ये सुनने में अजीब है और हाँ, पानी और तेल तो एक नंबर के दुश्मन है, बट साइंस की मदद से हम ऐसा कर सकते हैं। पहले हमें पानी को एडिबल वाटर में बदलना पड़ेगा। उसके लिए आसानी से मिलने वाले सिर्फ इन दो केमिकल की जरूरत पड़ेगी, सोडियम एल्जिनेट और कैल्शियम क्लोराइड। इन दोनों को अलग अलग पानी में मिक्स करना है। और अब जैसे ही सोडियम एल्जिनेट वाले पानी को कैल्शियम क्लोराइड के अंदर डालेंगे तो सोडियम एल्जिनेट के चारों ओर एक कवरिंग बन जाएगी और वो बिल्कुल बोल की तरह दिखाई देगा जिसके अंदर पानी भरा है। हाँ, ये बिल्कुल सेफ है, हम इस पानी को खा भी सकते हैं, लेकिन बस इसका टेस्ट बहुत ही सोल्टी है। अब टाइम है ये देखने का इस पानी की मदद से पकोड़े बन पाते हैं या फिर नहीं। हमने इसको बेसन में मिक्स करके तेल के अंदर डाल दिया। अब देखते हैं ये फटता है या फिर पकोड़ा बनता है। ओह सच में साइंस की मदद से हमने पानी के पकोड़े भी बना दिए।